ड्रोन उड़ा रहा था। ये मैंने एक नया ड्रोन लिया था, ये बाइक को अच्छी तरह फॉलो करता है। सुना तो यही था, वीडियोस यही देखी थी, वो ज़हन से निकल गया कि मैंने साइड स्टैंड लगाया नहीं है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू द चैनल फ्रॉम सिएटल। पिछले 2 दिन हम लोगों ने यहाँ पे गुजारे। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरी सिएटल की वीडियोस पसंद आई होंगी। और इनिशियली जब मैं पाकिस्तान से निकला था, प्लान किया था, तो तब आइडिया ये था कि आगे मैं पैसिफिक कोस्ट फॉलो करते हुए फिर कैलिफोर्निया चला जाऊँगा और वहाँ से इंशाल्लाह इंटर कर जाऊँगा मैं मैक्सिको के लिए। लेकिन यूएस बहुत बड़ा है, यहाँ पे काफ़ी लोग मेरी वीडियोस भी देखते हैं, बहुत सारे लोगों से मुलाकात भी हुई और उसके अलावा यहाँ पे बहुत ऐसी खूबसूरत साइट्स हैं जिनको मैं विज़िट भी करना चाहता हूँ। तो प्लान ये किया है कि इंशाल्लाह मैं जाऊँगा ईस्ट कोस्ट की तरफ, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी लोग मेरी वीडियोस देखते हैं। स्पेशली शिकागो है, टोरंटो है, न्यूयॉर्क है, न्यू जर्सी वाला एरिया है, वो करते हुए फिर मैं इंशाल्लाह नीचे जो है ह्यूस्टन की तरफ शायद जाऊँ। और फिर जब मैं वापस कैलिफोर्निया आऊँगा, फिर कैलिफोर्निया की कोस्ट करके फिर मैं मैक्सिको इंटर हो जाऊँगा। तो हमारा बड़ा लंबा चौड़ा प्लान है। मेरे ख़्याल में एट लीस्ट मैं 20,000 किलोमीटर तो ज़रूर यूएसए में ट्रैवल कर लूँगा। तो आज इरादा ये है कि यहाँ से निकलता हूँ और कोशिश करता हूँ कि मोंटाना में किसी जगह पे पहुँच जाएँ। मोंटाना के पास ही वायोमिंग में येलोस्टोन नेशनल पार्क है, जिसको मैं ऑफ कोर्स विज़िट करना चाहूँगा, उसको विज़िट करना है। यूटा में बहुत इंटरेस्टिंग जगह हैं, उनको विज़िट करना है और फिर ईस्ट कोस्ट के लिए जाएंगे। तो आज तो मैं मोस्ट लाइकली कोई 500 किलोमीटर के आसपास डिस्टेंस ज़रूर कवर करना चाहूँगा। येलोस्टोन के आसपास किसी जगह पे पहुँच जाऊँगा ताकि कल मैं इंशाल्लाह येलोस्टोन को विज़िट कर लूँगा। बस निकलते हैं यहाँ से और आपको लेके चलते हैं मोंटाना की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाह ज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहु मुक़रिनीन व इन्ना अला रब्बिना लमुनक़लिबून। या अल्लाह पाक खैर खैरियत से आज का दिन भी गुज़रे और बहुत अच्छा गुज़रे। मैं भी सोच रहा हूँ टॉल रोड वाली साइड पे हो जाऊँ, ट्रक शरक तो नहीं है उधर। अभी हमने इसी हाईवे पे तकरीबन 7.7 माइल करने हैं। तो यहाँ पे है सीमेंस, जिनके हमने ऑफिस जाना है। सो यहाँ पे हैं जी फैसल भाई। इनसे मेरी मुलाकात हुई थी 3 साल पहले, कतर। हाँ, 3 साल तो होने वाले, 2.5 साल में। तो तब वहाँ पे मैं बॉर्डर पे फंसा हुआ था, इनको मैंने मैसेज किया था, उसके बाद फिर हमारी मुलाकात हुई। और देखें अब मैं आपके पीछे पीछे सिएटल आ गया। जब मैंने सिएटल की स्टोरी लगाई तो इनका मैसेज आया कि क्या यहाँ पे, मेरे ख्याल में कोई 1 महीना पहले जब मैं यहाँ पे इंटर हुआ था फ़्लाइट लेके, तो फाइनली हमारी यहाँ पे मुलाकात भी होगी। और फैसल जॉब करते हैं सीमेंस में। कैसी है लाइफ सीमेंस की? अच्छी है, मज़े की है। कतर में भी मैं सीमेंस में था, फिर सीमेंस टू सीमेंस यहाँ पे अब मूव हो गया हूँ, 1 साल हो गया। अच्छा। और वो जो चेंज आती है, लोग अक्सर प्रेफर करते हैं कि मिडल ईस्ट से यहाँ पे आते हैं फिर वापस चले जाते हैं। हाँ, वो तो फ्यूचर का प्लान है। फ्यूचर प्लान। लेकिन अच्छा ये एरिया मोस्टली यहाँ पे, जहाँ पे भी आप जा रहे हैं आसपास के एरियाज़ में आपको बड़ी कंपनी ज़रूर मिलेंगी। तो माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, मेटा, सबके जो है ना वो अपने यहाँ पे छोटे मोटे ऑफिस हैं, कुछ जो हैं वो बेस्ड ही यहीं पे हैं। लेकिन सीमेंस जो देखता है वो सारा यहीं पे है। हाँ, वैसे तो जर्मनी में है। मैं जिस ब्रांच में हूँ वो सारा का सारा सियाटल, ग्रेटर सियाटल और वाशिंगटन का एरिया देखता है। अच्छा अच्छा। फिर हर स्टेट का अपना सीमेंस का ऑफिस है। और कंपेयर करें मिडिल ईस्ट से तो यार यहाँ पे ना मार्केट बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है। मतलब इन टर्म्स ऑफ बिजनेस देखा जाए तो बहुत बड़ी मार्केट है, काफ़ी कुछ सीखने को बहुत ज़्यादा मिल रहा होता है। तो
अच्छा है यहाँ पे, एक अच्छी मूव खुश हैं मूव करके? खुश हैं। चलें, ये पाकिस्तान अच्छी से बात दूर है। हो गए। हाँ, पाकिस्तान कतर से का दूर ये हो फ़ायदा है कि आप बिल्कुल करीब होते हैं वहाँ पे। हाँ। मैंने सुबह ब्रेकफास्ट नहीं किया था तो मैंने कहा चलो ब्रंच ही हो गया हमारा। मेरे पास है वेजी बुरीतो, कॉफ़ी है, और आपके पास मेरे ख्याल में ये सालमन सालमन। बर्गर, या एंजॉय कर रहे हैं जी। यही हलाल है, यही हाँ। खाने के बड़े। बस ये इश्यूज़ हैं, लेकिन आई थिंक काफ़ी यहाँ पे बड़ी कम्युनिटी है। और कुछ जगहों पे ज़रा इजी होता है, कुछ पे ज़रा मुश्किल हो जाता है, तो बस ब्रेकफास्ट ब्रंच करते हैं फिर निकलते हैं यहाँ से। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। अब मैंने एड्रेस डाल दिया स्पोकेन का। यहाँ से तकरीबन कितने किलोमीटर है? 270 माइल है। अब हम लोग माइल की बात करेंगे, यूएस में जितना भी हमने ट्रैवल करना है। हम लोग स्पोकेन वाली हाईवे पे लग गए हैं, तो ये मोस्टली किलोमीटर हाईवे वाले ज़रा बोरिंग ही होंगे, इसलिए अपनी राइड को एंजॉय करता जाता हूँ और कोशिश करता हूँ कि बस ट्रैवल करते जाएं। जब किसी इंटरेस्टिंग एरिया में पहुँचेंगे तो फिर हम वीडियोस वगैरह बना लेंगे, लेकिन हाईवे के ऊपर कोशिश है कि बस अपना सफ़र करें। इस एरिया में अच्छी बात यह है कि अब हम ज़्यादा आबादी वाले एरिया में हैं, तो बंदे को जब भी कुछ चाहिए होगा तो 50 से 100 किलोमीटर के अंदर कुछ ना कुछ मिल जाएगा। ये भी एक छोटा सा सिटी है, आई एम नॉट श्योर कि इसका क्या नाम है, सिटी हॉल है उसका, पर हमने तकरीबन 90 माइल किए थे। राइड बड़ी अच्छी चल रही है। शुरू में तो पहाड़ वगैरह थे, उसके बाद काफ़ी एरिया फ्लैट हो गया। एग्रीकल्चर मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नज़र आई है। तकरीबन 200 माइल हमने कवर किए हैं और यहाँ पे एक ब्रेक लेके मैंने कहा चलो कॉफ़ी, और उसके साथ ये देखें जी, एक घर से बना के एक पिनिया टाइप ना साहब लाए हुए थे, उनकी वालदा ने बनाई थी सेटल में जब मीटअप था। जो साहब लेके आए थे, मुझे अभी उनका नाम नहीं है याद, लेकिन आप अगर देख रहे हैं तो थैंक यू सो मच वालदा को मेरी तरफ से शुक्रिया बोलिएगा, थैंक यू। यहाँ पे मैंने अपना थोड़ा सा रूट चेंज किया है। पहले मैं स्पोकेन की तरफ जा रहा था, अब मैंने डिसाइड किया है कि जाऊँगा लिविंगस्टन की तरफ। ये आइडाहो में आता है, तो तकरीबन 162 माइल्स हमने करने हैं। ये एरिया को बहुत ज़्यादा हिली नहीं है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे बड़ी खूबसूरत एग्रीकल्चर की फील्ड्स लग रही हैं, स्पेशली इस टाइम जब सूरज की लाइट ज़रा सॉफ्ट है। और आप देखें कि मेन सिटी से बंदा बाहर निकलता है तो काफ़ी चेंजेस आती हैं, और इधर उधर शेरिफ्स भी खड़े हैं। भाईजान अपनी स्पीड ध्यान से रखनी है, हमने को पकड़ ही ना ले। यहाँ पे ऑलमोस्ट सनसेट होने वाला है या बस हो रहा है, हल्की हल्की सी लाइट आपको नज़र आ रही होगी। लेकिन आज की आपने राइड में देखा कि लैंडस्केप टोटल चेंज हो गया। पीछे हम जंगलात में से गुज़र रहे थे, बहुत डिफरेंट लैंडस्केप था। आज हमें ओपन प्लेन्स मिले हैं,
छोटी छोटी सी रोलिंग हिल्स थी और फिर एग्रीकल्चर यहाँ पे बहुत ज़्यादा थी, तो बड़ा अच्छा लगा, ज़रा चेंज आई है। और मुझे लगता है ये जो मिडल वाला पार्ट है यूएसए का, ये थोड़ा इस तरह से होगा। जब हम यूटा की तरफ जाएंगे तो ऑफ कोर्स हमें वहाँ पे डेजर्ट टाइप फील आएगी, रॉक्स फॉर्मेशन बड़ी खूबसूरत होगी। यहाँ पे फ्यूल डलवाने के लिए वो आ गया है, मैंने कहा पता नहीं कहाँ क्या फ्यूल स्टेशन। देखते हैं क्रेडिट कार्ड चलता है कि नहीं, कभी चल जाता है कभी नहीं चलता। ऐसी जगहों पे थोड़ा खौफ ज़रूर आता है कि कोई बंदा ही नहीं है। Okay? Yes sir. Are you okay? Yes, yes, all good. What was that? All good, yes. All I'm good? Fine. I'm just looking for address, that's fine. Where are you from? I'm from Pakistan. Are you really? Yes. That's cool. You just out running around the United States just for the hell of it? I'm traveling from Alaska to South America. No shit. Yes. Dude, I'm a motorcyclist. I ride all the time. So my hat is off to you. Thank you very much. I sir. wish you ultimate safe Thank travels. You so much. Okay? Appreciate it. Thank Take you. care of yourself, all Thank right? you very much. Thank you. होटल में हमारा चेक इन हो गया है और चेक इन करने के फ़ौरन बाद मैं गया हूँ खाना खाने के लिए, क्योंकि इससे पहले कि सारी चीज़ें बंद हो जाएं और फिर हमें मसला पड़ा कि हमें खाना कहाँ से मिलेगा। तो जिस तरह मैं चाइना और जापान में मोस्टली नूडल खा रहा था, मुझे लगता है कि यूएस में मोस्टली मुझे पिज़्ज़ा ही मिल रहे हैं। तो पास में डोमिनोज था, वॉक करके वहाँ पे गया हूँ, पिज़्ज़ा खाया है। और अच्छी बात ये है कि यहाँ पे डोमिनोज़ वगैरह जो है ना वो लेट नाइट खुले रहते हैं, तो आपको वेजी पिज़्ज़ाज़ और इस तरह की ऑप्शंस ना वहाँ पे मिल जाती होती हैं। ये है जी हमारा यहाँ पे रूम, आप देख लें काफ़ी अच्छा डिसेंट रूम है, बड़ा साफ़ सुथरा खुला है, बेसिक रूम है। यूएस और कनाडा में अभी तक मैंने जितना भी ट्रैवल किया है, जो भी होटल्स मिले हैं, मैं ये नहीं कह सकता कि वो बहुत कमाल के हैं। चाहे उसका मैंने $250 पे किया था या मैंने यहाँ पे किया है तकरीबन $80, तो सब जो है वो सिमिलर लगते हैं। एट लीस्ट ये होता है कि आपको डिसेंट सी जगह मिल जाती है जहाँ पे बंदा नाइट स्टे कर सके। तो बस आराम से सोते हैं, कल इंशाल्लाह देखते हैं कि आगे जो है कौन सा रूट लेके किस एरिया की तरफ जाएंगे। सो जी आज का प्लान ये है कि लिविंगस्टन एडाहो से लोलो पास लेते हुए मैं इंशाल्लाह एंटर हो जाऊंगा मोंटाना, और मोंटाना में पहुंचने के बाद मेन रोड से बिलिंग की तरफ हम अपना सफ़र स्टार्ट कर देंगे। लेट्स सी कि मैं कितने किलोमीटर कर सकता हूं। उसके बाद इरादा होगा कि एट लीस्ट अगर मैं आज 500-600 किलोमीटर कर जाऊँ ना तो बेस्ट हो जाएगा, क्योंकि यूएस में डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है और हमें डेली बेसिस पे ऑलमोस्ट इतने किलोमीटर्स करने पड़ेंगे, अदरवाइज़ फिर हम बैठे रह जाएंगे यहाँ पे। लेकिन ये पास बहुत खूबसूरत है, बड़ी मैंने तारीफ़ें सुनी हैं, तो मैंने कहा अब यहाँ पे आया हूँ तो इस पास को ज़रूर करना चाहिए। तो चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लाह ज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना अला रब्बिना लमुनक़लिबून। या अल्लाह पाक खैर खैरियत से आज का दिन भी गुज़रे और बहुत अच्छा गुज़रे। ये है जी छोटा सा लिविंगस्टन एडाहो का टाउन,
यहाँ की पॉपुलेशन तकरीबन कोई 35,000 के आसपास है, बहुत बड़ा टाउन नहीं है और ना ही कोई बहुत हैपनिंग टाउन है। ये इन्होंने बंद कर दिया है तो हमें आगे से मुड़ना पड़ेगा कहीं से। एरिया तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मुझे लगा तो शायद जैसे हम पास की तरफ जाएंगे हमें कुछ भी रास्ते में ना मिले, लेकिन इधर काफ़ी छोटे छोटे से गांव आ रहे हैं और ख़ूबसूरत एरिया है, बड़ा पीसफुल। ऐसे लगता है कि आप दुनिया से बहुत दूर आ गए हैं। यहाँ पे यूएस में भी ऐसी जगह है जहाँ पे आपको इस तरह की वाइब्स आती हैं। दरमियान में सिग्नल भी चले जाते हैं ऑफ कोर्स। ये एक ड्राइव थ्रू कॉफ़ी वाला भी नज़र आया। यहाँ पे आई थिंक उसके पास जगह है इनफ, खड़ी कर लेगा, नहीं तो हो सकता था मुझे यहाँ से मूव होना पड़े। लोग यहाँ पे अच्छे हैं, आते हैं, देखते हैं अलास्का की नंबर प्लेट और पूछते हैं कि आप बड़ी दूर से ट्रैवल करके आए हैं। और आइडाहो के बारे में फेमस है कि ये जेमस्टोन स्टेट है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा मिनरल्स और जेमस्टोन निकलते हैं। और जिस सिटी में मैंने स्टे किया था लिविंगस्टन में, वहाँ पे एक्चुअली में गोल्ड रश के टाइम पे उसको बनाया गया था, तो वहाँ से काफ़ी ज़्यादा गोल्ड वगैरह निकलता था। तो बस यहाँ पे अपनी कॉफ़ी इंजॉय करते हैं। quite heavy. Yeah, it is. Okay. So let's turn the brake here. Let's hit the brake. I'm going to turn this way. Yeah. Okay, you ready? Yeah. Here we go. One, wait. Go on. Okay, ready from right here? 1, 2, 3, go. I just didn't put the stand right. Thank you. Now it's You got it? Yeah. Okay. Okay, you got it? Yeah. Okay. Gasoline. Yeah. Thank you very much. Okay. You want me to wait, see if you can start it? It should be fine. Just move a little bit. Good go. Thank you very much. इस पूरे टूर में अभी तक मैं किसी जगह पे नहीं गिरा और यहाँ पे ड्रोन उड़ा रहा था। ये मैंने एक नया ड्रोन लिया था, ये बाइक को अच्छी तरह फॉलो करता है। सुना तो यही था, वीडियोस यही देखी थी, ये सही तरह से काम नहीं कर रहा था। आज मैंने पहली बार इसको उड़ाया
और उसको देखते देखते ना नीचे मैंने स्टैंड नहीं लगाया, तो मैंने कहा इसको हाथ पे ना नीचे बुला लेता हूँ। तो वो ज़हन से निकल गया कि मैंने साइड स्टैंड लगाया नहीं है, और मैंने बाइक को थोड़ा सा टिल्ट किया। जैसे बाइक टिल्ट हुई फिर मुझसे रोकी नहीं गई, तो वो हल्की सी उधर खड़ी खड़ी जो है वो गिर गई, लेकिन खैर कोई नहीं। हाँ, और मज़े की बात ये है कि मैंने अभी ना ग्लव्स भी नहीं पहने हुए थे, तो बचत होगी, क्योंकि जब ड्रोन उड़ा रहा होता हूँ तो फिर आपको कंट्रोल चाहिए होता है रिमोट पे। अदरवाइज़ जिस तरह गिरा था ना, थोड़ी सी अगर स्लाइड होती तो फिर हाथों पे अच्छी खासी चोट लग सकती थी। अभी भी इस हाथ के ऊपर ना थोड़ा सा लगा है, लेकिन खैर एनीवे ये तो हो जाता है, नई चीज़ है और इसको टेस्ट रन के लिए निकाला था। बाकी देखते हैं कि आगे बाइक न गिरे। बाइक बड़ी भारी है यार, बाइक उठाना मुश्किल हो रहा था मुझसे अकेले से। वो तो शुक्र है कि एक अंकल आए, उन्होंने इधर से आए थे, देखा आगे से वो मोड़ के आए और उन्होंने बाइक उठवा दी। हम लोग इस टाइम गुज़र रहे हैं मिसोला से। ये भी कोई बड़ा टाउन लग रहा है। बड़ा टाउन मतलब आप जब मेन शहरों से बाहर निकलते हैं तो इस तरह के टाउन मिलते हैं, लेकिन रौनक वाला एरिया लग रहा है। मोंटाना में पहुंच चुके हैं। ये साथ ही होटल है। ये है जी सुपर 8। इसमें मैं 1-2 बार पहले भी स्टे कर चुका हूँ। अभी तो इसको इधर खड़ा करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह तेरा शुक्र है। बड़ा लंबा दिन रहा, पूरे 11 घंटे हमने राइड की है और फाइनली होटल में पहुंच गए। मैं आपका रूम दिखा दूं पहले। रूम के एंट्रेंस के साथ ही एक छोटा सा वॉशरूम है, लेकिन साफ़ सुथरा लग रहा है। और इधर आप देखेंगे हमें 2 बेड मिले हुए हैं। काफ़ी खुला रूम है, डिसेंट है, साफ़ सुथरा है, लेकिन कोई बहुत आप लग्जरी नहीं कह सकते, ठीक है। सेम जिस तरह हमें पहले रूम मिल रहे हैं ऑलमोस्ट उसी तरह के हैं। तो इसके मैंने पे किए हैं यहाँ पे $100। यहाँ से मैं अगले शहर में जाता तो $250 बन जाना था तो इसलिए मैंने यहाँ पे रूम ले लिया और अभी आराम से रेस्ट करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। तो हमें याद रखिएगा, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।